यहाँ पर बेल्ट्रॉन की टाइपिंग मारा जा रहा है और सोनी टाइपिंग ट्यूटोरियल पर सेकंड बच रहा है हिंदी टाइपिंग। लेसन संख्या 4 है और हिंदी टाइपिंग यहाँ पर कितना स्पीड आता है जो भी रिजल्ट पता लगेगा। ये टाइम आउट हो गया 28 में 28 और 100% एक्यूरेसी। 10 मिनट में 286 बार टाइप किया गया। बहुत ही अच्छा एक्यूरेसी है इनका दीपक जी के। और टाइपिंग कितना हम तो हिंदी में कम से कम बढ़ाना चाहते हैं। ये 35 प्लस में टारगेट रखे हैं ना, ताकि वहाँ पर आराम से हम टाइपिंग कर सकें। कीबोर्ड में कैसा रहना चाहिए आपके लिए हिसाब से? कीबोर्ड ये वाला कीबोर्ड मिलना चाहिए, प्रोडक्ट का मिलना चाहिए। अच्छा कीबोर्ड है ना आपके हिसाब से? बहुत अच्छा है। अच्छा ठीक है। अब अमन जी का है जो अभी 2 मिनट इतना देरी बच रहा है। हिंदी थोड़ा टाइपिंग कष्ट होता है। और इन टाइम पूरे वाला छोटा से